आज आइसक्रीम शेक बनाएंगे बिना शुगर के, जिसके लिए लेंगे आइसक्रीम, साथ में ले लेंगे चोकोपाई। अगर आप चोकोपाई नहीं लेना चाहते तो इसकी जगह चॉकलेट बिस्किट या फिर कोई भी चॉकलेट ले सकते हैं। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे हर्षेस सिरप, फिर डालेंगे बर्फ, ठंडा ठंडा दूध। ठीक है, इसे अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। ब्लेंड करने के बाद हम गिलास को थोड़ा सा डेकोरेट कर लेंगे ताकि शेक दिखने में अच्छा लगे। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे शेक, ऊपर से डालेंगे आइसक्रीम, चोको चिप्स, हर्षेस सिरप और एक स्ट्रॉ लगा देंगे। फ्रेंड्स, हमारा शेक बन के रेडी है, बिल्कुल सस्ते में। अगर आप इसे कैफे में पियेंगे तो बहुत ज़्यादा कॉस्टली मिलेगा। वीडियो को लाइक करें। बाय बाय।